तो हेलो गाइस, वेलकम टू बैक माय यूट्यूब चैनल। तो जैसा कि आपको बताया था कि आरा से जबलपुर का जो ट्रेवल था हो चुका है और जबलपुर से अब राजकोट के लिए हम लोग ट्रेवल कर रहे हैं। तो ये देखिए मेरा ट्रेन खुल चुका है। तो देख सकते हैं कि हमारी जो ट्रेन है वो खुल चुकी है जबलपुर से राजकोट के लिए। ये जबलपुर होकर अहमदाबाद होकर और तब जाकर ले जाएगी राजकोट। और हम लोग सारे टीम हैं और उस ट्रेन से तो अच्छा ही है क्योंकि इसमें सीट मिल चुका है गाइस। तो गाइस देख सकते हैं कि तूफानी भाई पानी भर रहा है। तूफानी बिरयानी खाओगे? अहमदाबाद स्टेशन। और अहमदाबाद स्टेशन आप देख सकते हैं कितना खूबसूरत है ये स्टेशन। अभी फ़िलहाल यहाँ से हम लोगों को लगेगा 5 घंटे का यात्रा है। काफ़ी स्टेशन खुला है। यहाँ डैनी भाई देखिए घूम रहा है। तो अभी कितना घंटा लगेगा भाई? 4 घंटा 8 घंटा हाँ 6 घंटा। तो देख सकते हैं कि अभी डैनी भाई बोल रहा है कि 6 घंटा का भी रास्ता है। सना करे जा हमारे फाटे धनी हो धनी सभे तोहरे नु बाटे। तो बड़ा मस्ती कर रहे हैं हम लोग अहमदाबाद स्टेशन पे। आप देख सकते हैं कि कितना खूबसूरत सेक्सी क्या बोला तूने स्टेशन है। गुड मॉर्निंग ब्रदर। गुड मॉर्निंग का यार बड़ा मुझे आई मजा मजरा। फाइनली गाइस हम लोग पहुंच गए हैं राजकोट। अब राजकोट का स्टेशन बस थोड़ी देर में आने वाला है। ये जो ट्रेन है अभी देख सकते हैं कि जा रही है और ये है छोटी नदी। तो देख सकते हैं गाइस हम उतर गए हैं राजकोट। और राजकोट का स्टेशन काफ़ी सुंदर है और राजकोट बहुत अच्छा स्टेशन है। देखिए ये है जो राजकोट है। तो गाइस अब हम लोग उतर गए हैं राजकोट और यहाँ से अब हम लोग रूम पे जाएंगे। तो गाइस पहले तो बता दूं कि अब यहाँ से जो मेरा न्यू वीडियो होगा वो स्पेशल होगा, समझें। तो बताना चाहता हूँ कि पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और बेल आइकन दबाएं, क्योंकि इस वीडियो पे अब नया वीडियो मिलेगा दिखने को लिए, ठीक है ना। पूरा मेरा टीम है ना, आपको समुद्र के लहर, अर्चना मंदिर और यहाँ आपको दिखाएगा। तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं। जय हिंद।